ਹੈਲੋ ਫਰੈਂਡ, ਹੈਲੋ ਫਰੈਂਡ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਦੋਸਤੋ, ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਜੀ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਜਾਵੇ, ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਫਰੈਂਡ ਸਰਕਲ ਫੈਨ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਮ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਜਾਵੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਆਜ ਦੁਸਹਿਰਾ ਹੈ, ਆਜ ਦੁਸਹਿਰਾ ਹੈ, ਤੋ ਫਿਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਸੇ ਪਿੰਕੀ ਸੰਦੂਰ, ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਦੁਸਹਿਰੇ ਕੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਬਧਾਈ ਹੋ। ਨਾ ਵੋ ਕਾਗਜ਼ ਰੱਖਤਾ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਨਾ ਵੋ ਕਾਗਜ਼ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਵੋ ਕਿਤਾਬ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਹਿਸਾਬ ਰੱਖਤਾ ਹੈ। ਹਿਸਾਬ ਕੌਣ ਰੱਖਤਾ ਹੈ? ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ। ਯੇ ਦੁਸਹਿਰੇ ਕਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਮਾਲੂਮ ਹੀ ਹੋਗਾ, ਦੁਸਹਿਰਾ ਕਿਉਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਦੁਸਹਿਰਾ ਇਸ ਲਈ ਮਨਾਇਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਬ ਸਤਯੁਗ ਮੇਂ ਕੋਈ ਰਾਵਣ ਹੋਇਆ ਥਾ ਤੋ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਨੇ ਉਸਕਾ ਨਾਸ਼ ਕੀਆ ਥਾ। ਪਰ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਅੱਜ ਕਲਯੁਗ ਮੇਂ ਕਿਤਨੇ ਰਾਵਣ ਹੈ, ਆਜ ਇਸ ਕਲਯੁਗ ਮੇਂ ਕਿਤਨੇ ਰਾਵਣ ਹੈ। ਹਮ ਉਨ ਰਾਵਣ ਕਾ ਨਾਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਮ ਉਨ ਰਾਵਣ ਕੋ ਬੜਾਵਾ ਦੇਤੇ ਹੈ ਦੋਸਤੋ। ਅਗਰ ਆਜ ਕੇ ਯੁਗ ਮੇਂ ਉਨ ਰਾਵਣ ਕਾ ਹਮ ਲੋਗ ਨਾਸ਼ ਕਰੇ ਤੋ ਹਮ ਲੋਗ ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਇਨ ਰਾਵਣ ਕੋ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਖਤਮ ਕਰਨਾ। ਅਗਰ ਸਤਯੁਗ ਮੇਂ ਵੋ ਰਾਵਣ ਖਤਮ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਲਯੁਗ ਮੇਂ ਤੋ ਬਹੁਤ ਸੇ ਰਾਵਣ ਹੈ, ਪਰ ਰਾਵਣ ਕੋ ਖਤਮ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ, ਉਸਕੋ ਬੜਾਵਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ ਦੋਸਤੋ। ਔਰ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਡਮ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ? ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਫਾਈਨ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ। ਕੁਛ ਕੁ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਠੀਕ ਨਾ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਈ। ਪਰ ਦੋਸਤੋ ਮੇਰਾ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਿਲ ਸੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਵੀ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆ ਰਹੀਆਂ ਮੇਰੇ ਫੈਨ ਪੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਪਰ, ਉਸ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਮੈਕਸੀਮਮ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਤੇ ਉਸ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓਜ਼, ਮੇਰੀ ਅਪਕਮਿੰਗ ਈਵੈਂਟਸ ਵਗੈਰਾ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋਨੂੰ ਮੋਦੀ ਨਗਰ ਤੋਂ ਕੈਸੇ ਹੋ ਜੀ? ਆਈ ਐਮ ਰੀਲੀ ਵੈਰੀ ਫਾਈਨ, ਹਾਓ ਆਰ ਯੂ? ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ, ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਹੈ। ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਹੈਪੀ ਦੁਸਹਿਰਾ। ਓਕੇ, ਵੈਰੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਸੇਮ ਟੂ ਯੂ। ਅੱਜ ਦੁਸਹਿਰੇ ਕੇ ਉਤਸਵ 'ਤੇ ਮੈਂ ਯਹੀ ਆਪ ਸਭਕੋ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਹਮ ਜੋ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਉਸ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਰਹਿਣੇ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹਮਾਰੇ ਵੀ ਕੁਛ ਕਰਤੱਵਯ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਵੀ ਕੁਛ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਉਨ ਫਰਜ਼ੋਂ ਕੋ ਦੋਸਤੋ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖੋ, ਅੱਛੇ ਬਣੋ, ਅੱਛੇ ਕਰਮ ਕਰੋ, ਅੱਛੇ ਬਣੋਗੇ, ਅੱਛੇ ਕਰਮ ਕਰੋਗੇ, ਅੱਛੀ ਬਾਤੇ ਕਰੋਗੇ ਤੋ ਆਪ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਲੀਏ ਅੱਛਾ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੋ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਕਭੀ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤਾ। ਅਗਰ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਕੁਛ ਬੁਰਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਯੇ ਮਤ ਸਮਝੋ, ਡੋਂਟ ਬੀ ਨੈਗੇਟਿਵ। ਅਗਰ ਆਪ ਮੁਝੇ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਚੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਆਜ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਬੁਰਾ ਹੋਇਆ, ਬੁਰਾਈ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅੱਛਾ ਹੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ। ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰੋਗੇ, ਅੱਛੇ ਬਣੋਗੇ ਕਿਸੀ ਕੇ ਸਾਥ ਤੋ ਆਪ ਅੱਛੇ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਅੱਛਾ ਹੋਊਗਾ। ਅਬ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਕਸਰ ਮੈਨੇ ਦੋਸਤੋ ਕੋ ਕਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਇਤਨੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਹਾਲਾਤ ਇਤਨੇ ਬੁਰੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਵੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਕੋ ਸੋਚਣਾ ਹੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਬਾਤ ਸਮਝਾਤੀ ਹੂੰ ਦੋਸਤੋ, ਇੱਕ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਤੀ ਹੂੰ। ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਥਾ, ਮੁਜਰਿਮ ਥਾ, ਕਿਆ ਵੋ ਮਾਂ ਕੇ ਪੇਟ ਸੇ ਪੈਦਾ ਹੋਤੇ ਮੁਜਰਿਮ ਬਣਾ? ਨਹੀਂ, ਉਸਕੋ ਹਾਲਾਤੋਂ ਨੇ ਮੁਜਰਿਮ ਬਣਾਇਆ। ਜਬ ਵੋ ਵਕੀਲ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਿਆ ਕਹਿਤਾ ਹੈ? ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਯੇ ਮੈਨੇ ਕਰ ਦਿਆ, ਮੁਝੇ ਇਸਸੇ ਬਰੀ ਕਰਾ ਦੋ। ਔਰ ਵਕੀਲ ਕਾ ਕਿਆ ਕਰਤੱਵਯ ਥਾ? ਉਸਕੋ ਇੱਕ ਕਲਾਇੰਟ ਹੋਣੇ ਕੇ ਨਾਤੇ ਉਸਕੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਥੀ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਬਰੀ ਹੋ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋ, ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਕਰਤੱਵਯ ਨਿਭਾਇਆ, ਵੋ ਕੇਸ ਉਸਕਾ ਲੜੇਗਾ। ਇਸ ਲਈ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤੋਂ ਨੇ ਆਪਕੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਇਆ, ਉਸ ਹਾਲਾਤੋਂ ਕੋ ਦੇਖੋ। ਵੋ ਹਾਲਾਤ ਤਬ ਕੇ ਥੇ, ਆਜ ਕੇ ਵੋ ਹਾਲਾਤ ਆਪਕੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਜ ਆਪਣੇ ਹਾਲਾਤੋਂ ਕੋ ਅੱਛਾ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੋ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਾਰ ਮਿਲਨੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਾਰ। ਕਿਸਨੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਨਰ, ਕਿਸਨੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਸਵਰਗ, ਸਭ ਕੁਛ ਯਹੀਂ 'ਤੇ ਹੈ। ਇਤਨੇ ਅੱਛੇ ਕਰਮ ਕਰੋ ਕਿ ਆਪ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਖੁਸ਼ ਰਹਿ ਸਕੋ। ਬਹੁਤ ਐਸੇ ਦੋਸਤ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਜਬ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਆਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਆਪਸੇ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਦਗਾ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਯੇ ਮਤ ਸੋਚੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਲੋਕ ਆਪਕੇ ਲਾਇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥੇ। ਆਪ ਇਤਨੇ ਉੱਪਰ ਹੋ, ਵੋ ਲੋਕ ਇਤਨੇ ਨੀਚੇ ਹੈ, ਵੋ ਲੋਕ ਆਪਕੇ ਲਾਇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਦੋਸਤੋ। ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਇੱਕ ਔਰ ਬਾਤ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ, ਕਹਤੇ ਜਬ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਨ ਬਨਤਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਕਾ, ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮੁਝੇ ਬਹੁਤ ਉਸ ਚੀਜ਼ੋਂ ਪੇ ਪਿਆਰ ਦਿਆ, ਕਹਤਾ ਅਗਰ ਸ਼ਖਸ਼ੀਅਤ ਦਮਦਾਰ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤਭੀ ਦੁਸ਼ਮਨ ਬਨਤੇ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰੋ ਕੋ ਯਹਾਂ ਕੌਣ ਪੂਛਤਾ ਹੈ। ਵਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪਮੇ ਕੋਈ ਬਾਤਚੀਤ ਹੈ ਤੋ ਆਪਕੀ ਬਾਤਚੀਤ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਤੋ ਯੇ ਮਤ ਸੋਚੋ ਕਿ ਵੋ ਮੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਬਨ ਗਿਆ, ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਇਸ ਕਾਮ ਮੇਂ ਟਾਂਗ ਅੜਾ ਦੀ। ਆਪਮੇ ਕੋਈ ਬਾਤਚੀਤ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਦੁਨੀਆ ਆਪਕੋ ਫੋਲੋ ਅਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ।
कहते सफलता की पहली पीढ़ी, अगर आपको लग रहा है कि आप सफल हो रहे हो तो आपके दोस्त ही आपके दुश्मन बनते हैं, ये आपकी सफलता की पहली पीढ़ी होती है। आप हर एक बात को नेगेटिव मत सोचो, अपनी तरफ मत लो कि यार मेरे साथ, हर एक बातचीत को पॉजिटिव सोचो। अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो बातचीत आपसे पॉजिटिव होगी। इसरार लियास, थैंक यू वेरी मच कि आप मेरे बहुत बड़े फ़ैन हो, बहुत अच्छा लग रहा है। मैं साथ साथ आपकी सारी बातें देख भी रही हूँ, वीडियोस में मैं लाइव हुई हूँ, तो रियली मैं यही कहती हूँ दोस्तों, अच्छे कर्म करो, अच्छी बातचीत करो, अच्छी सोच रखो, एक अपने आप में एक ऐसी वो स्टेमिना, ऐसे ही एक आप में अपने आप में गट्स होना चाहिए कि आप ये कहो कि ये बात तो वो, आप एक डायलॉग नहीं बोलते, ये चीज़ तो मेरे दाएं और बाएं हाथ का खेला, वही आपकी ज़िंदगी के साथ होना चाहिए। हमेशा खुश रहे, मिजाज में रहो, अपनी मौज में रहो, जो आपको पसंद है वही करो, जो दुनिया कहती है कि ये नहीं करना। अगर दुनिया को उस चीज़ से नफरत है तो कोई बात नहीं, तो आपको तो अच्छी लग रही है, पर एक चीज़ का ध्यान हो, उस चीज़ में किसी का नुकसान ना हो। अगर आप कोई काम करते हो तो अगर किसी का नुकसान कर रहे हो तो फिर वो चीज़ आपको अच्छी नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि आज अगर आप उसका नुकसान करते हो तो आपको ये चीज़ मालूम होनी चाहिए कि आपका भी नुकसान वैसा ही होगा। सो ज़िंदगी में कोशिश करो कि आप अपनी पॉजिटिविटी बातों से, जितने दोस्त मेरे फॉलोअर्स हैं, फ़ैन हैं, HKR आपको टैगलाइन पता है ना, मीन्स हमेशा खुश रहो, कामयाब रहो, आबाद रहो। दोस्तों ये HKR की टैगलाइन सभी को कहा करो कि इस दुनिया में हमेशा खुश और कामयाब रहना, और कैसे रहना, आपकी सोच ने आपको खुश और कामयाब रखना है। देख लो मैं बीमार होने के बावजूद भी आपसे बातचीत कर रही हूँ, आपको एक हंसी की बात बताती हूँ। डॉक्टर कहता किसने दवाई लेनी है, मैंने कहा मैंने लेनी है, वो कहता हो ही नहीं सकता, क्यों, क्योंकि वो मुंह की जहाँ चेहरे की रौनक और नूर देख के कहता पेशेंट नहीं लगते। इस तरह की ज़िंदगी होनी चाहिए, अंदर से तो मैं बीमार थी पर बाहर से इतनी चहक रही थी कि वो कहता पेशेंट नहीं हो सकते। तो इसी चीज़ ऐसी चीज़ होनी चाहिए दोस्तों कि ज़िंदगी जो दुख सुख है ना, सभी की ज़िंदगी में है, जो दुख आते हैं तो आप उसको एक तरह समेटना सीख लो, उसकी परवाह करना छोड़ दो, तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ आपके रास्ते से हद बेहद ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ज़िंदगी में दुखों को झेल नहीं ना सकते तो उसको मैनेज करना सीख लो, नहीं यार ये चीज़ होगी तो कोई बात नहीं। ये कह रहा है सोनू मोदी नगर देसी नगर, राम राम जी मैडम जी, राम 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 राम। अमीर शहजाद कैसे हो, गुड, बहुत बढ़िया जी। हसन मेहर माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। तो ये बात है दोस्तों, बहुत मुझे साथ साथ आ रहे हैं। असीफ लिफ्ती, ठीक है, बहुत अच्छा लगा असीफ लिफ्ती जी। जैली जहीन, सलाम मेरा टॉप से, ओके इटली से, ठीक है। नदीम राजा, आई एम नॉट बिजी जी, आई एम फ्री हूँ, मैं अभी तो आप लोगों में मशरूफ हूँ, आप लोगों से बातचीत करने में मैं मशरूफ हूँ। बस ये है कि दोस्तों को ये लगता है कि मैम आजकल लाइव नहीं हो रहे, बातचीत नहीं कर रहे, मैं बातचीत करती हूँ, बिल्कुल लाइव होती हूँ। आप जो जितने भी मेरे फ्रेंड सर्कल हैं, फॉलोअर्स हैं, मुझे सुनना चाहते हो तो मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, पिंकी मोगे वाली, जो दिल से शायरी मेरी उसी में आ रही है, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं, तो आप उधर मुझे सब्सक्राइब करें, उधर मैक्सिमम मेरे यूट्यूब लिंक को, पिंकी मोगे वाली को मैक्सिमम लाइक एंड सब्सक्राइब करें, तो वहाँ पर आप मुझे सुन सकते हैं। जो भी आपके कमेंट्स हैं आप मुझे सेंड करें, मेरा ऑफिशियल नंबर भी है। आपको जितने भी दोस्त हैं, क्या काम है या क्या सजेशन देना चाहते हो या जो भी है, तो आप मुझे उधर भी ज्वाइन अप कर सकते हैं। SK जहीद, आप बहुत अच्छे इंसान हो, आपके जैसा अगर हिंदुस्तान में सब लोग हो तो हिंदुस्तानी बहुत आगे हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच जी। देखो इंसान कोई हिंदुस्तानी नहीं होता, मतलब कोई पाकिस्तानी नहीं होता, कोई ब्रिटिश नहीं होता, कोई अमेरिकन नहीं होता, कोई कैनेडियन नहीं होता, इंसान तो इंसान ही होता है दोस्तों। जहाँ रहने लग जाओ वही है। देख लो ऑल ओवर वर्ल्ड से फॉलोअर्स मेरे से बात कर रहे हैं, मेरे से बातचीत मेरी सुन रहे हैं, तो उन लोगों से मैं दिलों तह से कह सकती हूँ कि इंशाल्लाह उनको भगवान बहुत आगे लेके जाए, मतलब मैं उनसे तह दिलों
मोहब्बत करती हूँ, बहुत शुक्रिया उनका अदा करती हूँ कि उनकी बदौलत ही आज मुझे इतना प्यार, इतनी दुआएं सबके, मुझे सब कुछ मिल रहा है। तो यही मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि जितने लोग आप मुझे फॉलो करते हो तो सुनते हो तो मेरी मतलब वो फॉलोशिप पे भी चलो। तो मेरी ज़िंदगी से यही एक बात होती है आप लोगों से कि आप मैक्सिमम अच्छे बनो, अच्छे काम करो, अपने आप पे यकीन करो, पॉजिटिव रहो। ज़िंदगी में सोच ही इंसान की सब कुछ कराती है। अच्छी सोच रखते तो अच्छे कर्म होंगे, सब कुछ आपकी सोच ही है। तो अगर आप कहते हो कि नूरानी चेहरा आप पे कैसा है, तो आप ये नूर आप पे क्यों है, ये नूर क्यों है दोस्त? क्योंकि अगर आप दिल से अच्छा सोचते हो, आपको लगता है क्या मेरे साथ ज़िंदगी में कभी किसी ने दगा ना दी होगी या कोई लोग मुझसे खफा ना होंगे? वो लोगों मतलब ये चीज़ उनकी टेंशन थी, मेरी टेंशन नहीं थी। अगर वो लोग ऐसे चलते रहे तो मुझे क्या, मैंने तो अपना कर्म किया। अगर आप ये सोचते हो कि आपने किसी के लिए कुछ करके और उसे सुना दिया, तो फिर आपने क्या किया दोस्तों? अच्छे कर्म करो दोस्तों। अगर आपने अपना कर्म कर दिया, उस कर्म का आपको फल भगवान देगा, आपको अपना टाइम देगा फल। कई लोग कहते हैं कि हम लोग भगवान को नहीं मानते, तो कोई बात नहीं दोस्तों, आप अपने आप को तो मानते हो ना। सब कुछ आप ही हो, आपके अंदर। ज़िंदगी में आईने के सामने खड़े होना बहुत आसान है, अपने आप को देखना बहुत आसान है, पर अपने अंदर अपनी ज़मीर को देखना बहुत मुश्किल है। कभी ऐसा हुआ कि आप आईने के सामने खड़े हो तो अपना सिर उठा के कहें, अपने आप से सच बोलें कि मैंने इतने ज़िंदगी में मतलब बुरे काम किए और मैं इसका प्रायश्चित चाहता हूँ? कभी कहा आपने? बहुत लोगों के दिल तोड़े होंगे, बहुत लोगों के साथ आपने गलत काम किए होंगे, बहुत लोगों के साथ आपने धक्का किया होगा। जो कुछ कर दिया कोई बात नहीं दोस्तों, उसकी एक लिस्ट बना लो और उसका प्रायश्चित करना सीखो। आगे की ज़िंदगी है। ये एक टीचर होता है ना, जब क्लास में वो पढ़ता है तो वो शरारतें करता है तो टीचर उसको उसकी सज़ा देता है। उसकी सज़ा उतनी ही देता है टीचर जितनी की उसको। वो ये नहीं कहता कि मैं तुझे ज़िंदगी में अब ख़त्म ही कर दूंगा। नो, इस तरह अपनी ज़िंदगी है, इसी तरह भगवान है, इसी तरह आप खुद हो। आप गलत काम कर लेते तो कोई बात नहीं, उसका प्रायश्चित करना सीखो और आगे से ये सोचो कि आप में इतनी काबिलियत होनी चाहिए दोस्तों कि आप अच्छे काम करने में यकीन रखो। सो यही बातचीत से मैं आपसे इजाज़त ले रही हूँ। तो बहुत अच्छा लगा आपसे आज लोगों से लाइव होके। तो हो जाए फिर पिंकी की फेवरेट टैग लाइन क्या है, एच केयर मीन्स हमेशा खुश रहें, कामयाब रहें और आबाद रहें दोस्तों। सो कीप सपोर्टिंग योर पिंकी संधू, पिंकी मोगियाली। और आपको पता है ना कि पिंकी की एक टैग लाइन तो याद है, और साथ साथ क्या करना है, नेगेटिव लोगों को भी हमने पॉजिटिव करना है, क्योंकि हम खुद पॉजिटिव हैं तो नेगेटिव लोगों को भी हमने पॉजिटिव करना है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कमेंट्स में आप पिंकी एच के आर लिखते हैं, तो मुझे लगता है कि आप रियली मुझे फॉलो कर रहे हैं। तो मुझे मैक्सिमम मेरी वीडियोज़ को सुनने के लिए, मुझे लाइक करने के लिए, तो मेरा यूट्यूब चैनल पिंकी मोगियाली को मैक्सिमम लाइक एंड सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे से शायरी में ज़्यादा वहीं पर डालूंगी और मतलब साथ साथ मैं आपके साथ लाइव भी हुआ करूँगी दोस्तों। और मेरे नाम पे बहुत से पेजेस चल रहे हैं, बहुत सी आइडियाज़ चल रही हैं, बहुत कुछ चल रहा है। तो दोस्तों मैं ये नहीं कह रही, वो लोग मुझे लाइक करते हैं, मेरे फॉलोअर्स हैं, ठीक है, पर आपसे मैं ये बात कर रही हूँ कि उन चीज़ों पे कुछ गलत कमेंट ना किया करें। जब आप गलत कमेंट करते हो ना दोस्तों, तो तब बुरा लगता है। वो लोग फ़ैन तो बन गए मेरे, पर किस बात के आप फ़ैन? आप उस पे लिखो कि ये आईडी हमारी नहीं है। कई लोगों ने बड़ी फेक आईडीज़ मेरे नाम के बना रखी हैं, तो कोई फ़र्क नहीं। कहता हीरा तो हीरा ही होता है, असली तो असली होता है और नकली तो नकली होता। तो मुझे आगे इससे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। मेरे फॉलोअर्स होते हैं, वो मुझे बताते रहते हैं मैम ये सो, कोई बात नहीं, वो उनकी सोच है। मैंने तो अपना कर्म किया, मैं तो आपके लिए एक अच्छा काम कर रही हूँ, क्योंकि आप लोगों को पॉजिटिव बनाना है। जो ज़िंदगी में आप हो, आपकी सोच ही आपके, अगर आप अच्छी सोच रखते हो तो हमेशा आप जवान रहोगे दोस्तों। आप ज़िंदगी में देखना, अच्छी सोच, अच्छी पॉजिटिविटी आपकी बॉडी को भी बड़ा सर्कुलर रखती है। तो ये चीज़ों से मैं आपसे अलविदा लेती हूँ। बहुत अच्छा लगा जितने भी लोग मेरे से लाइव हुए हैं, मतलब मैं उनका जवाब नहीं दे सकी, पर रियली दोस्तों मैंने सबको साथ साथ देखा है। तो मैं साथ साथ बादल बादल साहिबाद बात है जी, थैंक यू वेरी मच, रियली दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा है। राजा इमरान, अहमद शीमा, कमलजीत कौर समानो, हाउ आर सिस्टर, आई एम फाइन जी। तुसी दोस्तों
मतलब परमजीत सिंह ओके जी ठाठा सो नाइस जी रीली हम तुम मैनू इजाजत दे दी है तो मैं लगता रीली बहुत अच्छा लग रहा सो जल्दी ही मुलाकात होंगी रहूगी तो मैनू जो भी कुछ है मतलब मेरे इनबॉक्स के शेयर कर दो अज नहीं कल तो जरूर यद जवाब मिलेगा थोड़े तो सब का रब रखा जी खुदा हाफिज़ दोस्तों दिल करा तो मैंने भी हाथों में मेहंदी सजा ली दिल करा तो मैंने भी हाथों में मेहंदी सजा ली किसके नाम की अपने खुद के नाम की अपने आप को प्यार करते हो तो दुनिया तुमको प्यार करती है सो रियली दोस्तों रियली इंजॉयिंग विद यू बहुत अच्छा लगा आप सबसे बात करके खुदा हाफिज़ दोस्तों बहुत अच्छा लगा बाय बाय थैंक यू वेरी मच बाय बाय